अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वालों को हकीम बाबर का सलाम। खांसी के लिए, सांस के लिए और दमे के लिए बेहतरीन सिरप है। आप इसे यूज़ करें, इसका कोई नुकसान वगैरह नहीं है। इसकी कीमत भी कम ही है, इतनी ज़्यादा नहीं, 70 रुपीज़ है। ये छोटे बच्चे बड़े सब यूज़ कर सकते हैं, किसी भी एज में आप यूज़ कर सकते हैं इसका। छोटे बच्चे को आधा चमचा दें, बड़ों को 2 चम्मच। जो छोटे बच्चे हैं 1-2 साल के, उन्हें आप सिर्फ आधा चमचा दें। सिर्फ 1-2 दिन उन्हें दें, 2-3 दिन से उन्हें 2-3 दिन के बाद बिल्कुल ठीक हो जाएंगे वो।